अरे भाई ये शहर किसका है? ये शहर है अमन का, अमन का। और भाई यहाँ पे शांति कौन है? यहाँ पे सब शांति शांति है। और भाई इस शहर में ऐसा खास क्या है? यहाँ धूप है, यहाँ छाँव है, यहाँ चांदनी रात है। यहाँ रूप है, यहाँ रंग है, यहाँ हुस्न की बात है।